हेलो दोस्तों, आज मैं पहली बार अपने चैनल पे अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। किसकी? अपनी आरसी कार की, जो मुझे अपने पापा ने गिफ्ट की। सबसे पहले हमने डब्बा निकाला, उसमें से हम रिमोट निकाल के दिखाएंगे अब आपको। देखिए, इसका ऐसा रिमोट है। मेरे पास ये बैटरी है। अब इसका रिमोट कैसे खुलेगा? ऐसे ऐसे ऐसे, और यहाँ पे 2 बैटरी डलेंगी। मैं डाल दी और फिर ऐसे बंद होगा। देखिए, रेड लाइट जल रही है और इसके साथ मिली है चार्जिंग केबल। अब हम कार को लाएंगे। ये का है हमारी कार। इसमें बैटरी कहाँ है? आश्चर्यजनक बात है कि इसमें एक बैटरी और रिचार्जेबल है। देख सकते हैं आप, 500 mAh की बैटरी या फिर 1450 mAh की बैटरी। चलिए, अब हम इसको ऑन करते हैं। बाय द वे, मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ इसमें 3D लाइट्स हैं और इसी को 3D लाइट्स कहते हैं। ये हमारा रिमोट। तो मिलते हैं कल।